नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल नवीन कुमार न्यूरोथेरेपिस्ट में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे बेल्चिंग यानी डकार की। जब मुंह के रास्ते गैस ज्यादा बाहर आने लग जाए तो इसको डकार यानी बेल्चिंग कहते हैं। यह कोई बीमारी नहीं, लेकिन एक लक्षण है कि हमारे पाचन क्रिया में कुछ गड़बड़ी चल रही है। इसका मतलब यह है कि हमारे पेट के अंदर हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो पूरी तरह से नहीं बन रहा है, इसलिए हमारे को बेल्चिंग यानी डकार की प्रॉब्लम आ रही है। ऐसे लोगों को भारी खाना नहीं खाना चाहिए, बहुत ही हल्का खाना खाना चाहिए और खाना खाने के बाद आधे घंटे बाद ही पानी पीना चाहिए। लेकिन जिन लोगों को ये प्रॉब्लम काफी लंबे समय तक चल रही है और ये परहेज करने के बाद भी जो आधे घंटे के बाद पानी पीना, अगर उनकी बेल्चिंग ठीक नहीं हो रही, वो हमारे पास आके अपना इलाज करवा सकते हैं और अपनी इस बेल्चिंग यानी डकार की प्रॉब्लम से पूरी तरह से मुक्त हो सकते हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमें लाइक करना और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद।